ये आपने कभी सोचा है कि हर प्लेन के आगे ये घूमती हुई प्लेट क्यों लगाई जाती है? दरअसल दोस्तों इसे जहाज के आगे वाले भाग में लगाया जाता है, जो कि बहुत ही ज्यादा मजबूत होता है और इसे रेडोम कहते हैं। एंड इसी रेडोम के पिछवाड़े में यानी कि इसके पीछे ये प्लेट लगाया जाता है। दोस्तों ये प्लेट प्लेन को जानलेवा तूफान और खराब मौसम से बचाता है। दरअसल इस प्लेट को वेदर रडार कहते हैं, जो कि 400 से 500 किलोमीटर तक की मौसम की जानकारी जहाज में बैठे पायलट को रेडियो वेव के जरिए देता है। एंड ये रडार जहाज को तूफानों से बचाने में बहुत ज्यादा मदद करती है।